हेयर फॉल तो बंद हो ही जाएगा, चेहरा भी गुलाब की तरह खिल उठेगा। जितने भी इंसानी बॉडी को विटामिन्स चाहिए होते हैं वो सारे इनके अंदर मौजूद होते हैं। आंवला, अनार, सेब, चुकंदर और गाजर, इन सब को मिक्स करके इनका जूस निकाल के ये आपने डेली पीना है। इसमें मल्टी विटामिन्स मौजूद होते हैं जो कि ना सिर्फ चेहरे को खूबसूरत बनाते हैं, हेयर फॉल रोकते हैं, बल्कि पूरी बॉडी को मजबूत और खूबसूरत भी बनाते हैं।